बताओ बादाम रोज खाने से क्या होता है? बादाम खत्म हो जाते हैं। मिट्ठू पढ़ाई कर रहा है, पढ़ लिख कर क्या करेगा? पापा कहते हैं बड़ा नाम करेगा, बेटा हमारा ऐसा काम करेगा। सुबह से भूखी हूँ, कुछ खाने को दे दो। टमाटर खाओ टमाटर, तो टमाटर ही दे दो। अरे ये तोतले हैं, ऐसे कह रहे हैं कमा कर खाओ कमा कर। मम्मी की रोटी गोल गोल, पापा के पैसे गोल गोल, दादा का चश्मा गोल गोल, दादी की बिंदिया गोल गोल, मम्मी की बेटी गोल